भाई आराम आराम से तरबूज को गिराना, फूटना नहीं चाहिए। अबे साले ये क्या कर दिया। अब तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। ये देख भाई मैं ढक्कन को कैसे खोलता हूँ। रुक जा अभी इसका फ़ोन ही लेके खोलता हूँ। अरे साला इसका फ़ोन तो टूट गया, मैं क्या करूँ। भाई चल जल्दी, दारू गिरा दिया तूने। ये देखो ढक्कन को कैसे खोला जाता है। अरे पानी तो गिर रहा है। रुक भाई मैं एक चीज़ बताता हूँ, इसे कैसे किया जाए। दोस्तों ऐसे फ़नी वीडियो देखने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।